الحمدللہ نحمدہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقال الله تبارك في مقام آخر الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال الله تبارك في مقام آخر وما خلقت الجن والإنس إِلَّا لِيَعْبُدُونَ تمام تعریفات اس اللہ خالق و مالک دی ذات واسطے درود و سلام امام کل ختم الرسل امام اعظم قائد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس دے صاحب و عزیز ساتھیو بھائیو جس طرح کے ماہ شوال دی تقریباً 28 تو 29 تاریخ اگے زکات اور ذوالحج دی آمد آمد ہے اور ان مہینیاں دے اندر ہر علماء کرام اپنے اپنے انداز دے اندر سیرت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا تذکرہ کردے نے کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نے میرے خلیل الرحمان نو جو عظمت شانہ مقام عطا فرمایا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ دی توحید واسطے اللہ دی یکتائی اور تنہائی واسطے ہر او قدم جو کہ اللہ دی یکتائی واسطے اٹھایا تے میرے رب نے میرے خلیل نو ہر مقام تے آزمایا اور اس قدر آزمایا کہ اگر ماں باپ بھی آئے نے تے میرے خلیل نے اللہ دی توحید دا دامن نہیں چھوڑیا ماں باپ نو چھڑ دیتا ہے میرے بھائیو میں انشاءاللہ الرحمن 2-4 خطبے جمعے کیونکہ ہر سال سیرت حضرت ابراہیم علیہ السلام سن دے آئے اور اکثر ساتھی ایسے نے کہ جڑے خالق نگر ہون تک اودوں دا بھی خطبہ سیرت ابراہیم اللہ دے فضل و رحمت دے نال میں سنا رہا اور میں انشاءاللہ اے سال کوشش کراں گا کہ مختلف توحید دے موضوعات دے اوتے کہ اللہ دی پہچان اللہ دی وحدانیت اللہ دی یک اللہ دی تنہائی دے متعلق چند باتاں اور مختلف وائن دے ذریعے سمجھان دی کوشش کراں گا میرے بھائیو اللہ ہو لا الہ الا هو الحی القیوم میں قربان جاواں آئیے اس کائنات دے اندر سانو کوئی بھی مشکل کوئی بھی پریشانی آئے بیماری آئے دکھ آئے اسی سوچنے ہیں کہ جناب کوئی نہ کوئی سہارا مل جائے کوئی نہ کوئی ڈاکٹر کول جایا جائے اگر اوتھوں بھی شفا نہ ملے ساڈی کوشش ہوندی ہے کہ جناب اسی اہل توحید تو ہیں اسی اپنے عقیدے دا پرچار تے کرنے ہاں لیکن کی کریے حضرت صاحب مجبوریاں بڑیاں تو بیماری تو شفا نہیں ملدی اور میرے بھائی جدوں کیا ہے اللہ لا الہ
ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਹੀ ਇਲਾਹ ਅੱਲਾ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਰਾਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈਏ ਕੌਣ ਅੱਲਾਹੁ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਓਏ ਕਿ ਜਿਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨੂੰ ਅਗਰ ਟਟੋਲਿਆ ਜਾਏ ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਆ ਨਾ ਤੂੰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਦੁੱਖ ਆਉਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਾਤ ਅਗਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਤਾਰੇਗਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਅਪਣਾਏਗਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੋਚ ਰੱਖੇਗਾ ਕਿ ਸ਼ਫਾਵਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਸਿਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਕੀ ਔਰ ਸਾਡਾ ਉਸ ਇਸ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਤਹਿਤ ਔਰ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਔਰ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਔਰ ਇਹ ਮਿਹਨਤਾਂ ਔਰ ਮਜ਼ਦੂਰੀਆਂ ਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਕੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਈਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਗਏ ਤਾਨੇ ਮੇਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਵੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਜਿਹਦਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਉਹ ਮਾਲਿਕ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਫਾਤ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਐਲਾਨ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨ ਵਲ ਇਨਸਾ ਇਲਾ ਲਿਯਅਬਦੂਨ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੰਨੋ ਔਰ ਇਨਸ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਪੂਰੀ ਖਲਕਤ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਕੈਸਾ ਪਿਆਰਾ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਂਦੀ ਹੋਣਾ ਯਾਰ ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਉਹ ਤੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਆਂਦਾ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਤਾਲਕ ਹੈ ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਉਸਤਵਾਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਗਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕਿਸੇ ਥਾਣੇ ਕਚਹਿਰੀ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਵੀ ਹੋਏਗੀ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਥੀਓ ਸੁਣੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨਾ ਵਲ ਇਨਸਾ ਇਲਾ ਲਿਯਅਬਦੂਨ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਕੋਈ ਆਮ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਕੋਈ ਆਮ ਖਤੀਬ ਤੇ ਪੀਰ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਾ ਰੱਬ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਜਹਾਨ ਵਾਲਿਓ ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨਾ ਵਲ ਇਨਸਾ ਇਲਾ ਲਿਯਅਬਦੂਨ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਸੋਚੀਏ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਤੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਆਈਏ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਹਾਜਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਰਾਤ ਦਿਨ ਸੋਚਨੇ ਆ ਯਾਰ ਮੈਂ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਹਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਮੇਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਔਰ ਆਈਏ ਤਵੱਜੋ ਕੀਜੀਏ ਨਾ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਰਾਈ ਦੇ ਦਾਣੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸੋਚ ਆ ਗਈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਹਰਕਤ ਕਰ ਲਈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਜਨਾਬ ਇਹ ਫਲਾਨਾ ਵੀ ਦੋਸਤ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਾਲ ਯਾਰ ਇਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਆਂਦਾ ਯਾਰ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਸ਼ਰੀਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਮ ਇਨਸਾਨ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਸ਼ਤਰਕਾ ਨਹੀਂ
चल सकता वे। आंदा यार मेरा ताल्लुक है तेरे नाल, लेकिन आ कौन है? ये ठीक है, सोना है, ये जवान है, मेरा मुहाफ़िज़ बनेगा, लेकिन जेड़ियां इज्जतां मेरियां ने ए दूसरे बंदे च मैं बर्दाश्त नहीं करदा। आओ अगली मिसाल दे के समझावा। अल्लाह अकबर, अल्लाह खामत ते बीवी है, इन्हां दा आपस दे अंदर बड़ा ताल्लुक है, बड़ी जनाब मुहब्बत ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह निकाह तो बाद ए दे जनाब नकद दे अंदर आ गई है, ए जनाब रात दिन खुशियां नाल जी रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह बीवी बंदे दी तारीफ कर दी है, बंदा बीबी दी तारीफ करदा है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, लेकिन आई है जड़ी गल समझान लगा, तवज्जो ना सुनया दे। ए बीबी आंदी है, हजरत साहब ओ चौधरी साहब ओ सरदार जी गल सुनो, सोने ते तुसी भी बड़े हो, लेकिन आ मैं कल दरवाजे अगे खड़ी जाऊं, एक बड़ा खूबसूरत नौजवान गुजरिया, अजे ने गल कोई नहीं कीती, इना जुमला गया है, इहदे दिल दे अंदर गुस्सा आ गया, मेरे हुंदिया मेरे अकद दे अंदर तू आई है, ते अज तारीफा होर किसे नौजवान दिया करे, ओ यार तू मैं बर्दाश्त नहीं करदे, लेकिन ओ ते अजीम हस्ती अल्लाह ला इलाहा, ओ ते अजीम हस्ती है, इत्थे बीबी चौधरी चौधरी नूं बर्दाश्त नहीं करदा। बीबी अपने खामत दे मुतल्लक कुछ जुमला कवे, खामत अपनी बीबी नूं बर्दाश्त नहीं करदा। है जनाब, और देखिए फेसबुक ते यूट्यूब दे उत्ते अल्लाह अकबर अल्लाह पीसीओ ऐसे मुकदमात ने जिन्हां दे अंदर खामत ने बीबी नूं कतल कर दिता। यार रब दी तुहीन ते मुतल्लक अगर सोचे ते फिकर करे ते ए जुमला काफी है कि मेरे हुंदिया अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे हुंदिया मेरी बीवी किसे दी तारीफ क्यों करे। ते यार क्यों ना होए, तेरे हुंदिया तेरी बीवी किसे दी तारीफ करे तू बर्दाश्त नहीं करदा। ते मेरे रब नू की समझे आई कि मेरे रब दे हुंदिया भी आने अल्लाह तू ते है वे, लेकिन फला भी बड़ा अहम है, फला भी शफावां देन वाला, फला भी औलादा देने वाला। ओ यारो अपना कीदा बनाओ ना। अल्लाह अकबर, अल्लाह वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। और रब दी इबादत करनी है, ओ सोने उस सोने मालिक दे बारे। अल्लाह अकबर अल्लाह, और मेरे रब दा नाम कुरान पाक दे अंदर 2360 मर्तबा आया। अल्लाह अकबर अल्लाह, आइए तवज्जो कीजिए, अल्लाह ला इलाहा सुभान अल्लाह। मैं रात ही सोच रहा सा, मैं आना अल्लाह मैं तेरी अजमत नु बयान करना, ते किन्ना किन्ना लफ्जा नाल मेरे कोल ते लफ्ज नहीं, मैं ते गुनहगार हां, मैं ते कम अकल कम सोचा, सोनिया मालका तेरी तारीफ बयान होए, किन्ना किन्ना लफ्जा नाल बयान होए, मैं अपने इन्हां वीरां नूं केड़े केड़े लफ्ज नाल समझावां। ओ यार रब दी तौहीद दा पैगाम सुणांदे आ, ओ मेरे भाई अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते परेशानियां आईयां क्यों, मकसद की है, नबियां ने केड़ा किसे दा नुकसान कीता सी, वजह सिर्फ इको ही है, अगर सारा कुछ ठीक है ते फिर जनाब बंदा भी ठीक है, जे अगर इको रब दी दावत दीती जाए ना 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 ए ते वारा ही नहीं खांदा। हजरत जी ऐसा ना करया करो, और मौलवी साहब तुहाडे चाकर बड़ी आ गई है, तुसी किसे दी मन दे नहीं, और भाई जान रब दी तौहीद दा पैगाम सुणांदे आ क्यों किसे दी मनिए, मननी है ते उस सोने रब दी मननी है, उस सोने खालक दी मननी है, अगर पैगाम सुनाना है ते उस सोने रब दा सुनाना है, ए वास्ते जिगरा बड़ा करना पड़ेगा। अल्लाह अकबर अल्लाह, आइए तवज्जो कीजिए, मुल्क पाकिस्तान दे अंदर अगर भी सड़की दी है
इस मुल्क पाकिस्तान दे अंदर हर गली हर बस्ती हर चौक हर शहर दे अंदर हर सड़क ते हर गली ते मिलेगा के यार ए भी ते है ना इधर भी है गल सुनो यार ओ जांदा है सके बाप नु निकल लगया सलाम नहीं बुलांदा लेकिन कबर आ गई है ते दूरों ही हाथ पिया करदा ओ यार दुनिया ते जेड़ा फौत हो गया उनु सलाम पिया करना जिन्ने तेरे लिए दुआवां करनिया ने जिन्ने तेरे वास्ते जनाब रात दिन मेहनत कीतिया ने ओदी इज्जत नहीं करदा इधर दुनिया तो टुर गया ते जिन्ने जनाब मनो मिट मन मिट्टी थल्ले दफन हो गया ओ यार असी केड़े मामलात दे अंदर पै गए हां मेरे कन्ना दे अंदर ते इत्थों तक भी आवाज आई है कि हजरत जी ए जड़े अहले हदीस ने इन्हां दा बच्चा बीमार सी ए जाके फलां दरबार ते उथे गंदे पानी च नवांदे नजर आ रहे ने तौबा अल्लाह मेरी तौबा ओ यार उलमा दुनिया तो टुर गए कहण वाले उन्हां नू नजदी भी किया कहण वाले ने बड़िया बड़ा कुछ किया लेकिन मकसद की है क्यों किया गया अल्लाह दी तौहीद दा पैगाम सुनाने वाले हर उस इलाके दे अंदर पैगाम सुनाया जा रहा असी टस तो मस नहीं हुंदे वजह की है अल्लाह हू अकबर अल्लाह यार लालच ना आया कर ओ तमे च ना आया कर परेशान ना होया कर यार मेरी औलाद नु इन्नी देर बीमारी लगी है मैं की करा मैं कितों शफा चाहना वा भाई जान शफावां मिलनिया ने जदों तेरा अकीदा ए होएगा शफा देन वाली जात अल्लाह दी है फिर परेशानियां नहीं होनगियां अल्लाह हू अकबर अल्लाह मेरे एक दोस्त कहन लगे हजरत जी छे बेटियां ने ते मैं जिन्नू आना मेरे वास्ते दुआ करो अल्लाह मेनू बेटा दे देवे हाला बेटियां बहुती इज्जत कर दिया ने बेटियां बहुता मां बाप दा ख्याल कर दिया ने लेकिन ए आंदा दुआ करो अल्लाह पुत्र दे देवे दुआ करो अल्लाह पुत्र दे देवे आंदा हजरत जी मैनू क्या गया फला जगह ते सिर्फ चलाई जा ते अल्लाह पुत्र दे देवेगा मैं आख्या यार मर सकना वा लेकिन रब दा डर नहीं छड़ सकदा अल्लाह अकबर अल्लाह यार अकीदा बनाउना जनाबे अयूब अलैहि सलातु व सलाम ने 18 साल बीमारी ने केरा पाया लेकिन एंड की होया अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे अयूब आंदे ने इधर औलाद भी टुर गई दुनिया तो माल भी खत्म हो गया ते शैतान आया आके आंदा अल्लाह अम्मा रहमन रहमत नु आंदा के अम्मा इंज कर कोई चीज जड़ी है फलानी कबर ते जाके चढ़ावा चढ़ा दे ए अम्मा आंदी है अच्छा फिर की होएगा है तेरे खामद नु शफावा मिल जानगियां ते अम्मा जामदा अकीदा वेखो लड़ी जनाब यकूब अलैहि सलाम दी लड़ी विचो अम्मा जी ने अल्लाह अकबर अल्लाह अम्मा जी आंदियां ने अच्छा सिर्फ सोचे है घर आके जनाब अय्यूब अलैहि सलाम नु ए लफ्ज आंदियां ने इंज बड़ा खूबसूरत जनाब बड़ा प्यारा अल्लाह अकबर अल्लाह एक बाबा जी मिले ने वो आंदे ने कुछ नहीं ते इंज करो मक्खी मार के कबर ते चढ़ावा चढ़ा दियो ते शफावां मिल जानगियां ते रब दा नबी है हजरत अय्यूब अलैहि सलाम ए रहमत मेनू शफा मिली ते मैं 100 दुर्रा मारांगा तेनू क्योंकि तू मेरे रब नाल शिरक करके आई है अल्लाह ला ये सोचे आईए अजे ज़हन दे अंदर ख्याल आया ओ सोचो यार असी दुनिया दे अंदर रहंदे आ और रब दी किन्नी ना फरमानी करने आ अल्लाह अकबर अल्लाह आईए कौन मेरा रब है कौन खालिक ओ मालिक है अल्लाह अकबर अल्लाह सिफात मेरे रब दिया ने अल्लाह अल्लाह लिल्लाह मुल्कु समावात वल अर्ज कुरान सुनी जाने आ लेकिन अमल नहीं कुरान पढ़ी जाने आ अमल नहीं अल्लाह अकबर अल्लाह लिल्लाह मुल्कु समावात वल अर्ज अल्लाह अकबर अल्लाह मेरा रब आप आंदा पिया के मैं मालिक लिल्लाह मुल्कु समावात वल अर्ज मैं मालिक जमीनों आसमान दा लेकिन असी फिर भी नहीं मनदे फिर भी
ਅਸੀਂ ਸੋਚਨੇ ਆ ਯਾਰ ਲਾਲਾ ਮੈਂ ਅਮੀਰ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਉਹ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾ ਤੇਰੀ ਐ ਸਿਆਸਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਚਲਾ ਜਾ ਅਯੂਬ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਯੂਬ ਫੌਜੀ ਉੱਥੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਬੇਨਜ਼ੀਰ ਤੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਰਾ ਯਾ ਕਾਨਾ ਬੁਦਵਾਈ ਯਾ ਕਾਨਾ ਨਸਤਾਈਨ ਦਾ ਤਰਾਨਾ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਲਾ ਕਬਰਾਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੰਮ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਆਖਣਾ ਜਰਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਓ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੋਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉਠਾਓ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪਾਕ ਪਤਨ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਸਜਦਾ ਕਰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਜੁਮਲੇ ਕੀ ਨੇ ਯਾ ਕਾਨਾ ਬੁਦਵਾਈ ਯਾ ਕਾਨਾ ਨਸਤਾਈ ਓ ਯਾਰ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਬੇਵਫਾਈਆਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਇਕਰਾਰ ਯਾ ਕਾਨਾ ਬੁਦਵਾਈ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੇ ਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਵਾ ਯਾ ਕਾਨਾ ਨਸਤਾਈ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਮਦਦ ਚਾਹਨੇ ਆ ਕੈਸਾ ਫਰਾਡ ਕੈਸਾ ਧੋਖਾ ਕਰਕੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਓਏ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਫਰਾਡ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਜ਼ਿਲਤ ਤੇ ਮੁਕੱਦਰ ਬਣਨੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੁਹਰਾਨ ਤੇ ਆਉਣੇ ਹੀ ਆਉਣੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਸਿਆਸਤ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਤੇ ਆਈਏ ਤਵੱਜੋ ਕੀਜੀਏ ਕੌਣ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਅੱਲਜ਼ੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਅੱਲਜ਼ੀ ਲਹੂ ਮਾ ਫੀ ਸਮਾਵਾਤਿ ਵਲ ਅਰਜ਼ ਸੂਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਸੂਰਾ ਸਬਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕੌਣ ਰੱਬ ਕੌਣ ਖਾਲਿਕ ਓ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਵਾਹਿਦ ਇਬਾਦਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਵਾਹਿਦ ਇਬਾਦਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਵਾਹਿਦ ਇਬਾਦਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਜ਼ਬਾਂ ਔਰ ਦਿਲ ਕੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਉਸੀ ਕੇ ਹੈ ਫਰਮਾ ਇਤਾਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਉਸੀ ਕੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਖਿਦਮਤ ਕੇ ਲਾਇਕ ਲਗਾਓ ਤੋ ਲਓ ਉਸਸੇ ਆਪਣੀ ਲਗਾਓ ਤੋ ਲਓ ਉਸਸੇ ਆਪਣੀ ਲਗਾਓ ਝੁਕਾਓ ਤੋ ਸਰ ਉਸਕੇ ਆਗੇ ਝੁਕਾਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸੀ ਪਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਭਰੋਸਾ ਕਰੋ ਤੁਮ ਉਸੀ ਕੇ ਸਦਾ ਇਸ਼ਕ ਸੇ ਦਮ ਭਰੋ ਤੁਮ ਉਸੀ ਕੇ ਗਜ਼ਬ ਸੇ ਡਰੋ ਅਗਰ ਡਰੋ ਤੁਮ ਉਸੀ ਕੀ ਤਲਬ ਮੇ ਮਰੋ ਅਗਰ ਤੁਮ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਤੇ ਗੱਲ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਦੇ ਮੁਬਰਾ ਹੈ ਸ਼ਿਰਕਸ ਸ਼ਿਰਕਤ ਸੇ ਉਸ ਕੀ ਖੁਦਾਈ ਇਹ ਤੇ ਆਮ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਜੁਮਾ ਪੱਤੀ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਜੁਮੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਪੱਤੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪੜ੍ਹਾਏ ਨੇ ਤੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਬਵੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਮੁਬਰਾ ਹੈ ਸ਼ਿਰਕਤ ਸੇ ਅਜ਼ ਮੁਬਰਾ ਹੈ ਸ਼ਿਰਕਤ ਸੇ ਉਸ ਕੀ ਖੁਦਾਈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਕੇ ਆਗੇ ਕਿਸੀ ਕੀ ਬੜਾਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਆਈਏ ਤਵੱਜੋ ਕੀਜੀਏ ਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ 9 ਹਿਜਰੀ ਹੈ ਯਹੂਦੀ ਈਸਾਈ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਸੱਚਾ ਹੋਏ ਜਾਂ ਝੂਠਾ ਹੋਏ
अपने मसलक ते अपनी जनाब जेड़े जे जिथे जिथे रहन वाला ओदी मशहूरी ते ओदे जनाब नशरो अशाद वास्ते कम करदा ए ईसाई ते यहूदी आए ने मुश्तरका बहुत बड़े आलमे दीन आके मेरे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु आके आंदे ने ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसी असी आने जनाब ईसा अलैहि सलाम जेड़े ने ओ अल्लाह दे बेटे ने ते जनाब मूसा अलैहि सलाम दे साथी भी कहन लगे असी भी मानने अल्लाह अकबर अल्लाह ईसा अल्लाह दा बेटा अल्लाह अकबर अल्लाह ते मेरे आका इक्को ही जुमला इरशाद फरमांदे ने ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बड़े हैरान हुए असि बड़े दलाल दीते ने जुमला इको ही आ गया कोई इलाह नहीं मगर सिर्फ अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह ते आए तवज्जो कीजिए ना जगां दे पीर रब दे हबीब अलैहि सलातो वसलाम दे कोल मेरे आका अलैहि सलाम दे पीछे मेरे आका सवारी ते जा रहे ने हजरत मास बिन जबर रजी अल्लाह तआला अनहु मेरे मुस्तफा दे पीछे बैठे ने आका सवारी ते चलते जा रहे ने अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे माज फरमांदे ने के कचावे दी जड़ी पिछली छोटी जी फटी है ओ ही रह गई बाकी मेरे पैगंबर दा जिस्म ते मैं माज दा जिस्म नाल मिल गया है सुभान अल्लाह कैसी मुकद्दर अजमत दी बात के मेरे पैगंबर अली सलात व सलाम दे जिसमें अतहर दे नाल जिस्म मां लग गया मेरे माज बिन जबल दा रजी अल्लाह तआला अनहु अल्लाह अकबर अल्लाह ते मेरे आका फरमांदे ने ओ माज प्यारे जी जी सुनया अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे आका फरमांदे ने ओ मेरे माज अल्लाह और बंदे दे हक दे मुतल्लक तुहानू पता है सुभान अल्लाह ते हजरत माल फरमांदे ने अल्लाह और ओदा रसूल जाने क्योंकि तरबियत हो रही है तालीम हासिल हो रही है ते मेरे आका फरमांदे ने माज प्यारे की चाहना की समझ आईया मेरे माल फरमांदे ने सोनिया महबूबा एदे बारे मैनू पता नहीं के बंदे और अल्लाह दे हकूक की ने मेरे आका फरमांदे ने सोने माज अल्लाह दा हक एवे के बंदा उस रब दी इबादत करे उस रब नू हर मुश्किल दे अंदर पुकारे उस खालक नू हर जरूरत दे वक्त पुकारे अल्लाह अकबर अल्लाह लोगो कैसी आजमत मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम दे उना अजीम सहाबा दिया अल्लाह अकबर अल्लाह ते मेरे आका फरमांदे ने के प्यारे प्यारे माज के जेड़ा बंदा अल्लाह दे नाल किसे नू शरीक ठहरांदा है अल्लाह ने ओदे वास्ते जहन्नम दा गड़ा बनाया है ते जनाब मुआज़ फरमांदे ने सोहणिया महबूबा जेड़ा बंदा रब दी इबादत करे ते अल्लाह कोलों मंगे सुभान अल्लाह मेरे आका फरमांदे ने मेरे मुआज़ अल्लाह ने ओदे वास्ते खूबसूरत जन्नत बनाया है हुण एदी इस बात दे अंदर मर्जी मेरी तुहाडी अल्लाह अकबर अल्लाह रब है कौन है एक एक अल्लाह बाज शरीकों सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओ यार ए जुमले इना बातां नु समझिया करो है एक एक अल्लाह पाज शरीको है सुल्तान अमर दा शाहानू तख्तों सुटे अल्लाह अकबर अल्लाह जड़े वक्त दे फिरौन बन के बह गए फड़ो इन्हां मौलवियां नू इन्हां नू बंद कर दियो बोलना बोलने ना पान ओ यार वेखना इते वक्त दी गल है अल्लाह अकबर अल्लाह तिल कल अयाम ने दावे लो हा बैननास अल्लाह अल्लाह हाफिज़ अब्दुर्रहमान यज़दानी जिन्नू साढ़े तीन साल बंद कर
करने वाला अल्लाह लालो दी जुबान बंद उनु नजर बंद करने वाला हे जनाब जिलिया च नहीं जा सकदा आज अदालत आज दौड़ांदा नजर आ रहा ओ पुलिस अपनी मर्जी वाला जो चाहे सो कर दा बादशाहनू तख्तों सुटे ते पल विच करे वेराना जमते मिसकीन ताई दे दे वे तख्त शहाना ते मर्जियां मेरे उस मालिक दियां ने अल्लाह अकबर अल्लाह और आइए तवज्जो कीजिए हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह अकबर अल्लाह कुरान पाक के अल्फाज पढ़ रहे ने सूरह तौबा दी एंड वालियां आयतां पढ़ते जा रहे ने जनाब हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह अकबर अल्लाह पढ़ते जा रहे ने लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अगे जुमले जदों पढ़ते हैं फकुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अजीम सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह मेरे रब दी अजमत दा तराना जदों हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़िया अल्लाह अकबर अल्लाह ते जनाब अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने के आमीना बिलाल जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका फरमांदे ने अबू दरदा जेड़ा बंदा सात मरतबा सुबह किन्नी मरतबा सात मरतबा शाम इन्ना लफ्जा नू पढ़ लैंदा ते अल्लाह ओदिया मुश्किला परेशानिया नू दूर कर देंदा है यार मेरे रब दी सिफात अल्लाह दी वहदानियत दे कलेमात अल्लाह अकबर अल्लाह हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम अल्लाह अकबर अल्लाह ए ते यार अल्लाह दी तौहीद दा पैगाम इंसान दे अल्लाह लाला एक ऐसा परिंदा है अल्लाह अकबर अल्लाह जिन्हों होद होद किया जांदा जनाब सुलेमान अली सलाम दे दौर दे अंदर मेरे रब ने अपनी रहमत नाल नबी सुलेमान नूं ए ताकत अता कीती सी कि परिंदियां दियां बोलियां जांदे हवावां जनाब जनाब सुलेमान अली सलाम दे ए कंट्रोल दे अंदर सन अल्लाह अकबर अल्लाह ते इधर जनाब सुलेमान अली सलाम ड्यूटी लगाई है और आए ने ते आके परिंदियां दिया जनाब ड्यूटी परिंदियां दिया हाजरियां पे लांदे ने हाजरी लगी है अल्लाह अकबर अल्लाह ते जनाब सुलेमान अली सलात व सलाम हाजरी लान लगे ने ते अल्लाह अकबर अल्लाह ते मेरा सुलेमान की आंदा वाता फक्का दतईर कुरान कुरान सूरा नमल अल्लाह अकबर अल्लाह वता फक्का दतईर फक्का अला मालिया ला अरल हुदहुद अम कान मिनल गायबीन ते मेरा पढ़ा सी के जनाब कुरान पढ़ पढ़ के सुना ना ते रब दी तौहीद दा पहला जुमा है अल्लाह अकबर अल्लाह सीजन ज़कात ते ज़ुलहज दा अल्लाह अकबर अल्लाह ते जनाब सुलेमान अली सलाम तवज्जो ना सुनया जी यार जनाब सुलेमान अली सलाम ने जदों हाजरी लाई ते होद होद नजर ना आया ते जनाब सुलेमान अली सलाम अल्लाह अकबर अल्लाह ए वाकया ओ मेरा यजदानी शहीद अल्लाह अकबर अल्लाह चीनिया वाली मस्जिद
अल्लाहु अकबर अल्लाह इस कदर जलाल दी अंदर आके ए वाकया सुनाया कि तारीख रकम हो गई है। अल्लाहु अकबर अल्लाह जनाब सुलेमान अलैहि सलाम इंज हाजरी लांदे ने ते हो दो दर नजर नहीं आंदा। ओ लोको गल सुनो तवज्जो ना मेरे भाईओ, अज दा पैगाम इस हुद हुद दा पैगाम। ओ यार जेड़ा जानवर अल्लाह दी तौहीद दा पैगाम सुनाए, अल्लाह तो इलावा किसी दी इबादत करन वालेयां दे खिलाफ आके नबी नु दसे ए हुद हुद मेरे भाईओ, ए छोटा जिहा जानवर अज दा मौलवी एडे एडे पगड़ बन के भी अल्लाह दे खिलाफ और अल्लाह दे नाल शरीक ठहराण शरीक बन वाले और उन्हां दी मेरे भाई दरगाहां ते शिरक हो रहे है। लेकिन ए जनाब ओदे ते फिर भी जाके आके आंदा नहीं नहीं हजरत जी गल सुना ना। ओ मेरे भाई रब दे वाहदहु ला शरीक ओम दे अंदर कोई शक नहीं, कोई मौलवी शरीक मेरे पैगंबर अली सलाम ने आके पैगाम दिता है लोगो अल्लाह दे नाल किसे नु शरीक ना ठहराना। अल्लाह वाहदहु ला शरीक है कायनात दे अंदर मेरे भाई अज बहुत बड़ा इलम रखन वाला, बहुत बड़ी दनाई रखन वाला, बहुत बड़ी अकर रखन वाला भी आंदा है हजरत जी रब भी है वे फरा भी है वे, लेकिन उस वक्त दे इस हुद हुद नु ना पता लगा जो नौ माजल्ला आज दे मुल्ला नु पता लगा। रब भी है वे ते फलाने कोल भी टोर जा शफावा मिल जान गिया। इधर जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम आंदे ने हुद हुद नजर नहीं आ रहा, अल्लाहु अकबर अल्लाह हाजरी लाई ते हुद हुद नजर नहीं आया ते जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम परेशान हो गए ते गुस्से दे अंदर आके पता की आंदे ने अल्लाहु अकबर अल्लाह आंदे ने ला अज़बनहु अज़ाबन शदीदा। ये अगर आ गया ना आ गया मैं इनु अजाब दे अंदर मुब्तला करांगा। औला अज़बनहु औला यातियन्नी बिसुल्तान मुबीन। अल्लाहु अकबर अल्लाह फमा का सा गैर बैद फका अला हद तो बेमालम तो इत बही वजे तो का मिन साबाई बिना बाई की। अल्लाहु अल्लाह ते होदरों होद होद भी उठदा आ गया परिंदा आ गया लम्मी चों ज्वाला। तुसी वेख्या होना पिंडा दे रहण वाले हो ए होद होद भी उठदा होया आ गया ते आ के आंदा जनाब सुलेमान सलाम दी परेशान ना हो मैं एक खबर लेके आया वा सबा पस्ती है उथे एक औरत है आ ओ हुक्मरान है ते ओ जड़े लोग रहन वाले ने ओ पूजा करदे ने ते सूरज दीप करदे ने। जानवर है जानवर नु रब नाल शिरक बर्दाश्त नहीं। भाई जान सोने मालक दे नाल कोई शरीक बर्दाश्त नहीं। किन्नू होद होद नो ओ जानवरे हाथ दे अंदर लवे ते ओ हाथ च पूरा ना आए तेरे हाथ दे अंदर मरोड़े ओ मर जाए। लेकिन सोनिया तेरी गैरत नु गम तेरी गैरत नु ललकारदा नजर आ रहा है तेरे अकल दा ओ बैन करदा नजर आ रहा है। अल्लाहु अकबर अल्लाह तुसी आखना किवें ओ आंदा मैनू ए वारा नहीं खांदा के रब नु छड़ के सूरज दी पूजा कीती जाए। ओ यारो सूरज भी पैदा करन वाला मेरा रब है लेकिन सूरज दी पूजा करनी बोलो बोलो चन भी पैदा करने वाला मेरा रब है लेकिन चन दी पूजा नहीं करनी। अल्लाहु अकबर अल्लाह ते जनाब सुलेमान अलैहि सलाम की आंदे ने अल्लाहु अकबर अल्लाह इन्नी वज्जतु तम अमरातन तमलिकु हुम वा उतियत मिन कुल शैइन वाला अरशुल अजीम वजदतुहा व कौमह यस्जुदून लिश्शम्स मिन दूनिल्लाह व ज़य्यन लहुम शैतानु अमालहुम फसद्दहुम अन सबील फहुम ला यहतदून। जनाबे
सुलेमान अलैहि सलाम इंज कागज मंगवाया ते लिखदे ने चिट्ठी आंदे ने ओ हुद हुद तेरी हुण सच्चाई दा पता चल जाएगा ऐ चिट्ठी ले जा ते जाके उस हुक्मरान नो ओ बीबी जड़ी हुक्मरान है ते जड़े सूरज दी पूजा पे करदे ने उहनां नूं ऐ मेरा पैगाम सुना दे के गए ने इस बीबी ने ते जनाबे सुलेमान अलैहि सलाम नाल आंदे ने हुद हुद गल सुन ला ए अगर सूरज दी पूजा करदे ने ते की होना चाहिए अल्लाह अकबर अल्लाह तू की चाहना तेरी की सोच है अल्लाह अकबर अल्लाह यार बाज और तबलीग करन वाला रब दी तौहीद दा पैगाम सुनान वाला एदा भी ते मुहा कोई ना कोई बात एदे नाल भी ते होनी चाहिए है ना हजरत जी ते तुसी रब दा पैगाम सुनांदे हो तुसी तौहीद दा पैगाम सुनांदे हो ते आप जाके दीवे पे बालदे हो ए की पैगाम सुनाना जे अल्लाह अकबर अल्लाह पीछे जा बड़े मौलाना साहब आए उन्हें बड़ी पग शग बन के आ गया के कलमा गो मुशरक नहीं हो सकता बड़ा पैगाम सुनाया लोग जनाब एजेंसियां परेशान ये की होया किधरो हजरत साहब आ गए अल्लाह अल्लाह सुनान पैगाम सुना रहा है जी कलमा पढ़ने वाला मुशरक नहीं हो सकता। अच्छा जी जिन्हें कलमा पढ़ लिया वो जिवें मर्जी जनाब रब दे खिलाफ बगावत करता जाए जिथे मर्जी बुत बना के सजदा करता जाए जेड़ी मर्जी ढेरी ते जबीन चुकांदा जाए कलमा पढ़ लिया केड़ी गल है भाई जान खाली मेडिसिन लैण नाल शफा मिलदी ओ खानी पएगी कलमा पढ़िया कलमे दे मानी नूं समझना पएगा अमल करना पएगा अल्लाह अल्लाह ते हुदूद नूं जनाबे सुलेमान अलैहि सलाम पता की आंदे ने ओ यार तू की आना है तेरी सोच की है ते हुदूद आंदा है अल्लाह यस्जुदु लिल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओ परिंदा रब दी तौहीद बयान कर रहा सुनियो आज जनाब छोटी जी बात हो जाए मौलवी परेशान हो जांदा ओ मैं मेरे भाई जान रब दी तौहीद दा पैगाम सुनाया ओ अपने भी मुखालफ हुंदे ने रब दी तौहीद दा पैगाम सुनाया थाने भी देखने पैंदे ने रब दी तौहीद दा पैगाम सुनाया अदालतां च भी जलील होना पैंदा क्यों खालस बात च होई रलिया हो ते कुछ नहीं आ भी ठीक है वो भी ठीक है इत्थे भी ठीक है उत्थे भी ठीक है कोई गल बनदी नहीं अल्लाह अल्लाह हुदूद तू की चाहना तेरी की सोच है की होना चाहिए ते जनाब मैं ना मौलाना हजरत मौलाना हुदूद आंदे ने अल्लाह यस्जुदु लिल्लाह सूरज नु सजदा करदे ने ए सजदा नहीं ए किनु सजदा करना चाहिए अल्लाह यस्जुदु लिल्लाह सुभान अल्लाह खुदा दी कसम गर्मी भी बड़ी है टाइम भी हो चले है आखिरी एक दो बातें इंशाल्लाह सुनानी है गल मुका देनी है क्योंकि मैं तुहानू इना अजमैश नहीं पाना चाहता अल्लाह अल्लाह मैं एक जुमे के अंदर दुआ करवाई सी अल्लाह मेनू जिन्ने साथी दई इखलास वाले अता करी मेरे भाई अल्लाह दे घर नाल वफा करना हर बंदे दे बस दी बात नहीं अगर दीने हनीफ मिले अल्लाह दे घर दी खिदमत मिले इखलास मिले वो बंदा समझे कि मेरे ते अल्लाह दा फजल है। साड़ी सोच हुंदी है लोग मेरियां तारीफां करन मैं बड़ा काम कर रहा ना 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 इखलास नहीं बेशक रोज एक मस्जिद बनाओ उदा कोई फायदा नहीं जे इखलास नहीं सियासी तहरीकां ते जमातां वास्ते नाराज होण वाले हो जे अगर मुल्क पाकिस्तान दी बका है ते साडी बका है मुल्क पाकिस्तान नाल वफा है ते साडा फायदा है जे असी इन्नी गल तो गुस्सा करके ताल्लुक खत्म कर लईए इन्हां झूठे लीडरां ते जिहड़े दरबारी ते कबरां ते पुजारी ने इन्हां वास्ते साथ हर जाइए
ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨਾਲ ਬੇਵਫਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਝੂਠਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ ਤੇ ਜ਼ਾਨੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੋਦੋ ਦੰਦ ਅੱਲਾ ਯਸਜੂ ਲਿਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਿਰਫ ਉਸ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਯਸਜੂ ਲਿਲਾ ਅਲਜ਼ੀ ਯੁਖਰਜੁ ਅਲਖਬਾ ਫਿਸ ਸਮਾਵਾਤਿ ਵਲ ਅਰਜ਼ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਜੁਮਲੇ ਉਹ ਯਾਰਨ ਅੱਲਾਹੁ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਹੁਵਾ ਰੱਬੁਲ ਅਰਸ਼ਿ ਅਜ਼ੀਮ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और आइए भाई जान तवज्जो करया दे अल्लाह अकबर अल्लाह जग्गा दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका अली सलातो व सलाम ने फरमाया मेरे मुर्शिद ने बड़े प्यारे जुमले फरमाए और इन्हां जुमलियां नु याद रखिया जे मेरा तुहाडे वास्ते मेरे भाईओ ए अहम पैगाम है। इस पैगाम नु हर बंदा अपने दिलो दिमाग दे अंदर मुनक्किस करके ला जाए। अल्लाह पर अल्लाह अक्सर जनाब जनाजा खड़ा होता है जनाजा खड़ा हो गया है हजरत साहब आ गए ने 5-7-3-4 सफा बनाओ सफा दी दुरुस्तगी खड़ी हो गई है जनाब तवज्जो करया जे सफा बन गई हजरत साहब एक हदीस सुना देने सही मुस्लिम भी लेकिन डंडी मारी जाती है डंडी अल्लाह अल्लाह तुसी आखना जनाब कादी डंडी मारी जा रही है सुनो इथे जनाब जिस जबान मेरे रब दे इलाहों वहदहु ला शरीक होन दा मेरे भाई प्रचार नहीं कीता जांदा दर दर दी पूजा दी दावत दीती जाए वो भी जबान चो अगलो जुमले ए आन कि 40 बंदे किन्ने 40 बंदे होन मुसलमान नहीं भाई जान ए झूठ बोलिया जा रहा है 40 बंदे होन मुसलमान ते मैयत बख्शी जांदी है ना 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 40 बंदे अहले तौहीद होन अल्लाह दी वहदानियत दा प्रचार करन वाले ते अमल करन वाले होन 40 बंदे जेड़े रब नूं मेरे रब दी जात दे मुतल्लक अल्फाज होन वहदहु ला शरीक लहु एदे ते पाबंद होण अल्लाह अकबर अल्लाह उन्हां 40 बंदियां दे बारे के ओ 40 बंदे जिस मैयत वास्ते दुआ करन अल्लाह पाक उस मैयत नु माफ कर देंदे ने बरकतां कादियां ने रब दी तौहीदियां बरकतां सोने आओ तवज्जो करो आखरी गल सुनावां ते गल मुकावां अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमांदे ने कियामत वाला दिन होएगा एक बंदा आएगा रब दी अदालत दे अंदर ओ अल्लाह दा वास्ता जे जे अगर दिल दे अंदर एक खास है वे यार ए ठीक आंदा रब साथ नाल किसे नूं शरीक ना ठहराओ अगर ठीक आंदा कोई गल नहीं यार लेकिन साडियां मजबूरियां ने औलाद कोई नहीं असी ते कितों ना कितों मंगनी है ओ यार रब दे मामले दे अंदर अपने दिल दे अंदर इखलास लेके आना दो नंबरियां छड़ दे मेरे रब नूं ओ मेरे माल रब नूं ओ खालिक मन ले मालिक मन ले दाता मन ले मुश्किल कुशा मन ले ओ तेनूं रब आवाज दई ते कयामत दा दिन होएगा तेनू मिलेगा की तवज्जो करया दे अल्लाह अकबर अल्लाह यार साडा को दिमाग ते खराब नहीं ना क्यों उस रब दी गल करिए ते तुसी नाराज होके उठ जाओ ओए सोणियो तुहाडी नाराजगी ते साडे किसे बारे च नहीं आउंदी तुहाडे तुहाडा गुस्सा ते काम साडे साडा नुकसान है लेकिन तुहाडे वास्ते अहम बात करना रब दी वहदानियत दा पैगाम सुनाना ए साडा हक बनदा जे
करे थे हम दरसी जनाब दो नंबरी करांगे झंडी मारांगे कोई गल नहीं यार ए फला भी बैठा है फला भी बैठा नाराज होके उठ गया मस्जिद पे आबाद हो जाएगी मस्जिद जुमे च लोग कट हो जाएंगे यार जे अगर मेरी ये सोच होएगी ते फिर मेरे भाई मैं गलती ते होवांगा इस रब दे घर नु आबाद करन वाली जात केड़ी है अल्लाह दी जात है लेकिन उस रब दी तारीफ ते उस रब दी बात करना मेरा हक बनदा इस रब अपने घर नु आबाद करना अल्लाह दा अपना इख्तियार है अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे आका फरमांदे ने कयामत दा दिन होएगा एक बंदा आएगा अल्लाह कहणगे मेरे फरिश्तों एदा अमाल नामा चेक करो ना अमाल नामा चेक कीता गया एक भी नेकी नहीं अल्लाह एक भी नेकी नहीं अल्लाह फरमान गे फरिश्तों ओ फोलो ते सही रजिस्टर एदा किते कोई नेकी मिल जाए अल्लाह अल्लाह फरिश्ते आंदे ने अल्लाह कोई नेकी नहीं की करिए कोई है ही नहीं सुभान अल्लाह ते फरिश्ते फोलन डाने ते रजिस्टर फोले आते बेच लिखे ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह लिखिया के मेरे रब आंदे ने फरिश्तों इस पर्ची नो इस रजिस्टर चो पर्ची कटो कट के तराजू ते रखो तराजू ते रखी जांदी है नेकियां वाला पलड़ा जेड़ा हौला हो जांदा है ते ला इलाहा इल्लल्लाह कोई इलाह नहीं सिर्फ अल्लाह वाली पर्ची जड़ी है एदा ए वजनी हो जांदी है ते मेरे रब कहणगे ओ मेरे ओ फरिश्तियो एदे गुनाहां नु माफ कर दियो ते जन्नत दा दाखला अलाट कर देवो यार जे ऐ पैगाम ऐ दावत जे कौड़ी है जे बर्दाश्त नहीं ते यार मर्जी तेरी असी ते सुना जाने असी ते कह जाने ला इलाह दे आखन कारण होर इलाह न कोई इल्लल्लाह दे आखन कारण इको सही किताई ओ कलमा पढ़ के जे कबरा पूजे तेरा पेड़ा डूब के होई वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियबुदू जो सुनया सुनाया अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।